RJ45 कनेक्टर है। अभी हम क्रिम्पिंग करने जा रहे हैं, आपको दिखाते हैं कलर कोडिंग। कलर कोडिंग कैसे करते हैं। ये ऊपर का फील्ड छील लेते हैं, छीलने के बाद फिर इसको कट करते हैं। इसको कट ऐसे करते हैं, फिर ये कट हो जाता है। फिर ये कलर कोडिंग निकालते हैं, सारे केबल को अलग अलग कर लेते हैं। फिर अलग अलग करने के बाद केबल को स्ट्रेच कर लेते हैं। ये सारे केबल स्ट्रेट हो जाते हैं, फिर इसको हम मिलाते हैं। पहले क्या होता है, ऑरेंज वाइट, ऑरेंज, उसके बाद ग्रीन वाइट, ग्रीन वाइट ब्लू, फिर ब्लू वाइट, ग्रीन, ब्राउन वाइट, ब्राउन वाइट ब्राउन। फिर ये केबल को ऐसा स्ट्रेट कर लेंगे, एकदम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद सारे केबल को मेजर करके एक साथ सबको कट करेंगे। कट करने के बाद ये RJ45 कनेक्टर को इसके अंदर डालेंगे, और केबल को कनेक्टर के अंदर डालने से पहले हमको ये चेक करना है कि इसका जो फील्ड है वो इसके अंदर जाना चाहिए। इसके अंदर जाएगा, फिर इसको पुश करके फिर इसके और इसको क्रिम्प करेंगे। अभी ये हमारा क्रिम्प हो गया, हमारा लाइन केबल रेडी हो गया।